ऐसे सपने देखे हैं आपने जो गहरी नींद में सुंदर शुरुआत के साथ आते तो हैं मगर फिर बीच में ना कहीं अधूरे रह जाते हैं। गहरी नींद से उठकर आप ना उनका अंत तलाशते रहते हैं, सोचते हैं कि उसका अंत क्या हुआ होगा, पर आपको ना कई दिनों तक उसका अंत नहीं मिलता। रोज़ रात आप सोचते हैं कि वो सपना शायद फिर एक बार आएगा और आपको इस बार उसका सुंदर अंत भी मिल जाएगा। नहीं मिलता। बहुत दिनों बाद जब वो सपना आप भूलने ही वाले होते हैं ना, अचानक एक रात आपको उसका अंत भी मिल जाता है, उसका सुंदर अंत। आपके चेहरे पे बड़ी सी मुस्कान आती है और दिल ना सुकून से भर जाता है। ऐसा ही एक खूबसूरत सपना है जो मुझे बहुत दिनों से ना मैं उसके बारे में सोच रही हूँ। एक ना पंछी है जो मेरे सपनों में आता है और ये उस पंछी की कहानी है जो मैं आज आपसे कहने आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। गहरी लंबी सांस लीजिए, आंखें बंद कर लीजिए। अपने आंख के अंधेरे को देखते देखते ना उस पंछी की दुनिया में चली जाइए। बाहर के शोर को भूल जाइए और अपने आंख के अंधेरे के सामने एक सफेद रोशनी को देखेंगे ना तो आपको एक जंगल दिखाई देगा। एक बहुत सुंदर जंगल, विशाल वृक्ष, कोयल की कुकू की आवाज, पानी के झरने की कलकल, बहुत सुंदर तरोताज़ा हवा आपको महसूस होगी। उस जंगल में ना एक बहुत बड़ा वृक्ष है, एक विशाल पेड़ जो सब जानता है सदियों से वहां पर है। वो वृक्ष इतना बड़ा, इतना सुंदर है, अपनी गोद में ना माँ की तरह सब पंछियों को ना छाया दे रहा है। उसकी सबसे निचली छाया पर ना हमारा छोटा सा पंछी रहता है। लेकिन इतनी खूबसूरत दुनिया में हमारा छोटा पंछी उदास क्यों है? उसकी आंखें आखिर नम क्यों हैं? अरे विशाल वृक्ष उसके पास, घना जंगल उसके पास, सब कुछ तो है, मगर आखिर वो क्या ढूंढ रहा है? उसका विचलित मन इधर उधर सब जगह कुछ तो ढूंढ रहा है। इतने बड़े घने वृक्ष पर भी वो अकेला अकेला सा। कुछ देर बाद ना उस छोटे पंछी को ना थोड़ी ऊपर शाखा पर ना एक गुलाबी पंछी दिखता है। झट से ना उसे लगता है कि अब मेरी खुशी ना उस गुलाबी पंछी में। झट से अपनी शाखा छोड़ गुलाबी पंछी के पास उड़ जाता है। अब वो खुश है। अब दुनिया में ना उसे सब कुछ अच्छा लगता है। गीत गाता, इश्क में झूमता, नाचता, सीटी बजाता, दूसरे पंछियों तक अपने गीत सुनाता है। अच्छा, तो आखिर वो इस पंछी की तलाश में था कि कब वो आए और कब वो खुश हो जाए। पर कुछ देर बाद ना वो गुलाबी पंछी उड़ जाता है और हमारा छोटा पंछी वो फिर से उदास हो जाता है। बहुत देर तक फिर से घबरा जाता है, सोचता है कि क्या है, इतनी गर्मी क्यों है यहाँ पर, ये शाखाएं कुछ मुलायम नहीं हो सकती। शिकायतें करता करता ना सो जाता है। जैसे ही उठता है तो उसे ऊपर की एक और शाखा पर ना एक बहुत सुंदर घोंसला दिखाई देता है। एक सुंदर, आरामदायक, मुलायम घोंसला। अपनी शाखा छोड़ जैसे ही उड़कर उस घोंसले पे जाता है, सुंदर मुलायम घोंसला, अरे ये तो उसका हो जाता है। चाल ढाल में उसकी फर्क आ जाता है। गाना गाता है, गीत सुनाता है, लोगों को बताता है, देखो मेरा सुंदर आरामदायक घोंसला। पर कुछ दिनों बाद ना एक बड़ा सा हवा का झोंका आता और वो अपने घोंसले को आखिर कहाँ बचा पाता। अब उसे दुनिया में फिर से कुछ नहीं भाता। उसे लगता है उसकी ना सारी खुशियाँ उस घोंसले के साथ कहीं चली गई। अपनी शाखा पर वापस लौट आता है। अतीत में रोया रोया, यादों में अपने घोंसले की खोया खोया, उसे फिर कुछ नहीं भाता। जैसे इस बार आंख खुलती है ना तो सबसे ऊंची शाखा पर वो एक बड़ा पंछी देखता है। वो सुंदर, सफेद, संतुष्ट पंछी, बड़ा सुंदर पंछी। अरे ये पंछी इतना खुश कैसे है, इतना आनंद में कैसे है? ये तो अकेला है, इसके पास तो कोई बड़ा घोंसला भी नहीं है। अरे खुश क्यों हो भाई इतने? पता लगाना पड़ेगा। बात सोचता है कि अब तो मैं पंछी के पास जरूर पहुंचूंगा और पूछूंगा कि भाई तुम्हारी इतनी खुशी का राज क्या है? बड़ा लंबा सफर तय करना होगा, इसका मतलब फुल फोकस करना होगा। हमारा छोटू ना पूरा फोकस करने के लिए तैयार हो जाता है। जैसे ही ऊंची उड़ान भरता है ना तो अब इस बार उसे एक ऊपर की शाखा पर ना लाल बेर दिखाई देते हैं। वो लाल सुंदर बेर उसने इससे पहले कहाँ देखे थे?
अरे इतने सुंदर बेर, कितने स्वादिष्ट होंगे, थोड़ी देर खा लेता हूँ, कुछ चख लेता हूँ। इस बात को सोच वो बड़े पंछी को भूल जाता है। फिर खट्टे बेर छोड़कर मीठे बेर खाकर वो फिर से खुश हो जाता है। लेकिन कुछ देर बाद बेर ख़त्म हो जाते हैं और अब अपनी खुशियों की डोर वो बेरों के हाथ में दिए फिर से बेर तलाशने निकल जाता है। बड़े पंछी को भूल जाता है। बेर तो उसे नहीं मिलते, लेकिन इस बार एक ऊंची शाखा पर ना उसे सुनहरा पंछी मिलता है। सुनहरे पंछी के साथ कुछ वक्त गुजार ही लेता हूँ। इस बार इश्क के वो नए रंग देखता है। लेकिन फिर इश्क में उसके साथ वही होता है जो सबके साथ होता है। जिसके साथ मरने की कस्में हम खाते हैं, उसके साथ जी भी कहाँ पाते हैं ना। कुछ दिन बाद खुद ही परेशान हो जाता है। उस सुनहरे पंछी से सोचता है कि नहीं, अब तो सबसे ऊंचे उस बड़े पंछी के पास पहुंच कर रहूँगा। कुछ भी हो जाए, कुछ भी आ जाए, नहीं रुकूंगा। इस बार वो लंबा सफ़र तय करता है। मन में उसके बहुत सवाल आते हैं, लेकिन वो उड़ता जाता है, पहुंच जाता है ऊपर सबसे ऊंची शाखा पर। और जैसे ही सबसे ऊंची शाखा पर पहुंचता है ना, उस बड़े सुनहरे पंछी की तेज रोशनी उसकी आंखों में पड़ती है। अरे पंछी धुंधला धुंधला दिखाई देता है, पर हमारा छोटा पंछी फिर भी आगे बढ़ता जाता है। और जैसे ही उसकी शाखा तक पहुंचता है ना, वो देखता है कि वो बड़ा पंछी ना कभी वहां था ही नहीं। कहाँ गया? अरे यही तो था, कहाँ गया? जैसे ही खुद की ओर देखता है ना, वो देखता है कि वो खुद ही बड़ा पंछी हो गया है। अब वो छोटा पंछी नहीं रहा। पंख में उसकी सातों रंग आ जाते हैं, चारों ओर सफेद रोशनी चमकने लगती है और वो खुश हो उठता है, आनंद में झूमता गाता सीटी बजाता। जिस प्रेम की, जिस खुशी की तलाश वो बाहर कर रहा था, उसे अपने अंदर ही मिलता है। तो क्या सच बताइए कि वो छोटा पंछी क्या हम ही नहीं है? अपनी खुशियाँ दूसरों में ढूंढते हैं, सोचते हैं कि कब वो आएगा और हम जीना सीखेंगे, कब वो आए और हम दुनिया देखेंगे, कि आने से उनकी आए बाहर और जाने से उनकी जाए बाहर। थोड़ा और पैसा, थोड़ा और बड़ा घर, एक जॉब प्रमोशन, बस पक्का, फिर ना पक्का खुश हो जाएंगे। होते हैं लेकिन कभी खुश। तो वक्त आ गया है ऊंची उड़ान भरने का, बड़ा पंछी बनने का, कि वो तुम खुद ही हो जिसकी तलाश में रहते हो, जिसका इंतज़ार तुम करते हो। सोचो ज़रा, अगर खुद से इश्क कर लो, अगर खुद से पूरा इश्क कर लो ना, तो दूसरों के साथ अधूरे नहीं घूमोगे, खुद के साथ पूरे हो जाओगे। कि सब तुम्हारा सबसे सुंदर, सबसे वफादार प्रेमी तुम खुद ही हो। और इस बात के साथ ना खुद ही इश्क बन जाओ। अपनी आंखें धीरे धीरे खोलो और खुद से कह दो एक बार, चप्पी दे दो खुद को एक बार और कह दो कि मैं खुद से इश्क करता हूँ, मैं खुद से ना बहुत इश्क करती हूँ, कि मैं संपूर्ण हूँ, मैं पूरा हूँ, मैं वही ईश्वर हूँ, मैं वही प्रेमी हूँ जिसकी तलाश मैं बाहर करता हूँ। मैं वही ईश्वर हूँ, वही प्रेमी हूँ जिसकी तलाश मैं बाहर करता हूँ।